यह चेस्ट एंड कोल्ड टैबलेट है। आइए जानते हैं इसके बेनिफिट के बारे में। जैसे सर्दी, जुखाम, सिर दर्द, बुखार, बंद नाक, नाक बहना, छींके आना, एलर्जी के लक्षणों को कम करता है। इस टैबलेट को लेने से नाक की सूजन और सांस लेने में आसानी होती है। सर्दी बुखार में इस टैबलेट का यूज कर सकते हैं, अन्यथा आप अपने नज़दीकी डॉक्टर की देखरेख में ज़रूर लें।